गाइस, आज मैं आपको एक और प्रोडक्ट के बारे में बताऊंगी। ये प्रोडक्ट है बीबी ऑर्गेनो का कोल्ड एंड कफ रिलीफ। मैं सो नहीं पाती थी, नहीं पढ़ाई कर पा रही थी। फिर मम्मा ने ये रोलर लगाया, उससे मेरी ये जो ब्लॉक हो रहा था, खांसी होती थी, वो चली गई। वैसे ये है 299 का, आपको अमेज़न पे 234 रुपीस का मिल जाएगा। तो कोई भी आप मेडिसिन खाने से पहले ये जरूर ट्राई करना। वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर करो। बाय।